सो गाइस, इस क्विज में मैं ना कुछ फेमस फ़ोन की रिंगटोन्स बजाऊंगी, आपको वो फ़ोन का ब्रांड गेस करना है, ठीक है? द फर्स्ट वन नोकिया। सैमसंग। करेक्ट. द नेक्स्ट वन इज आईफोन। करेक्ट. नेक्स्ट वन इज आईफोन। नो. सैमसंग। नहीं. मैंने बोला शीरा. अभी नेक्स्ट वाला है नोकिया। करेक्ट. कोमल दीदी. नेक्स्ट वन माइक्रोमैक्स. हिंट, इंडियन ब्रांड है. इंटेक्स. इंडियन ब्रांड का फोन जियो। कोई बात नहीं. पब्लिक, ये आप आंसर बताइए. नेक्स्ट वन इज आईफोन का ये नहीं, ये वन प्लस। करेक्ट.